देखो आज दूसरे हॉस्पिटल में लेके हम दवाइया कराई लिए। अरे ससुर डॉक्टर करे तो हम कराई काहे नहीं। कहाँ गए ये शुरू कर दो शुरू। कहाँ गए ये तो उड़े लागत तो यार उतरो। कहाँ गया पप्पा? ए तो ऊपर आ चला गए हो। आखिर अंदर में चलो अंदर में चलो भैया। पागल हो गया यार। ला भैया बता फट से। अरे पापा हम कहाँ लिखे लागे यार। जाओ तू अपन काम करो। कहाँ गया? अरे वो यार चाचा अरे उतरो नहीं हुआ यार तू नमो लिख लो। अरे यार ये तो खसिया बंद रखो, हर जगह ही मार खवावा था। यार ये हमको तो नहीं आता उतरो यार ये कैसे जल्दी सर्कस खेले लागत अंदर चलो। चलो चलो इतना बड़ा नहीं डॉक्टर हुआ। अरे यार तुम लोग यहाँ भी आ गए, वहाँ परेशान किए, यहाँ भी परेशान करोगे। अरे डॉक्टर साहब अरे डॉक्टर साहब देख लियो मेरे पापा का, ये देख तो लियो अच्छे से। अरे यार तुम चला गए हो पापा। यार ये फिर से परेशान करेगा। हाँ बैठो। ये हमरा पर बैठ गए हैं यार। इसको वार्ड नंबर 1 में लेके चलो। चलो पापा चलो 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 डॉक्टर साहब आप तो नहीं नहीं सही है। ससुर तो खाली अस्पताल बदले है, डॉक्टर नहीं बदले है। अरे तो मैंने इतना बढ़िया फेमस कहाँ गए? लेटो लेटो तो सीधा लेटो लेटो। नहीं चली घर ही खांसी। अरे ये कहाँ उठा ले मशीन नहीं है यार। अरे भैया नीमो आइए भाई यार, इसको छोड़ो यार तुम यार। कहाँ गए? अरे यार पता नहीं कहाँ भाग गए, बाहरवा चलो। ससुर खाली हॉस्पिटल बदलत है, वही डॉक्टर हमें खांसे नहीं देता, चूतिया समझत है हमें ससुर वही डॉक्टर वा हमारे लड़कों को हमें चूतिया समझत है। अरे यार पापा यहीं का कर खवाए बैठा हो। अरे यार ये क्या फंसाया, ये कैसे फंस गया? घुसल गया तू। अरे यार इसको लेके जा यार, मैं नहीं इलाज कर पाऊंगा। ये मरा कहाँ फंसाया है? देख क्या का हमारा चढ़वा तो हलाई जात हो। इसको लेके जा। मैं नहीं। अरे यार तुम लोग निकलो यहाँ से यार, मैं तो तुम्हारा इलाज नहीं करूंगा। वो अरे डॉक्टर साहब माफ कर दो कहाँ गए पापा? ये हमें खांसे नहीं दिया से बढ़िया से। अरे यार यहीं का कर था बैठ का। अरे ससुर हम नहीं दिखाई, हम नहीं चलो कराई लो तो भैया। अरे कराई लो यार। नहीं हम नहीं दिखाई, कराई लो। हम घरे चलते नहीं कराई चलो यार। हम नहीं दिखाई। अरे चलो यार। हम नहीं दिखाई, हम नहीं दिखाई।